the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video updates. अक्सर सर्दियों में हमें काफ़ी ज़्यादा छींकें होने लगती है, सर्दियाँ हो जाती है, कोल्ड हो जाता है, गले में दर्द भी होने लगता है एंड इन सब के वजह से हमारा सर भी दर्द होने लगता है। बहुत ज़्यादा परेशानी बढ़ने के बाद हम दवा ले लेते हैं या फिर कुछ एंटीबायोटिक खा लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक काढ़ा बता रही हूँ जिसको यूज़ करने के बाद आप देखोगे कि आपकी सारी परेशानी 5 मिनट में ही कम गई है एंड आप उसको रेगुलर यूज़ करोगे तो वो ख़त्म हो जाएगी 2 से 3 दिन में। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले लेना है 1.5 गिलास पानी। 1.5 गिलास पानी लेने के बाद हमारा जो पहला इंग्रेडिएंट है वो है कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी बहुत आसानी से मार्केट में अभी अवेलेबल है। अगर आपको नहीं मिलती है तो आप ऑर्गेनिक हल्दी यूज़ कर सकते हो। कोई भी किचन हल्दी में जो ऑर्गेनिक आती है वो वाली। हल्दी एक नेचुरल एंटीबायोटिक होता है जो हमारे गले में जाके जितने भी इन्फेक्शंस होते हैं ना उनको दूर करता है। अदरक अगेन एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो ब्लड फ्लो को तेज करता है, साथ ही हमारे गले के जितने इन्फेक्शंस होते हैं उसको भी दूर करता है, उसको भी किल करता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है, अगला चीज़ है वो है लौंग। 3 से 4 लौंग लेना है हमें। लौंग जो अगेन एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। सर्दी ज़ुकाम में लौंग बहुत हेल्पफुल होता है। अगर आपको सर्दी ज़ुकाम खांसी है तो आप लौंग का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपको खांसी से रुकने का। पुदीने का काम जो होता है वो हमारे गले में जितने भी बैक्टीरियाज होते हैं ना उनको किल करता है। साथ ही वो एंटीसेप्टिक भी होता है, एंटी बैक्टीरियल भी होता है एंड प्लस हमारे गले को काफ़ी रिलीफ पहुँचाता है। अगर आप पुदीने का काढ़ा पिए होंगे तो आपको ये चीज़ें पता होगी। एंड फाइनली हमें 1/4 चम्मच अजवाइन डालना है। अजवाइन का काम होता है हमारा जो भी कफ बॉडी में है, लाइक गले में या चेस्ट में, उसको लूज़ करता है एंड वो हमारे बॉडी से बाहर निकालता है। तो एंड इन सब चीज़ों को डाल के आपको पानी को तब तक बॉईल करना है जब तक ये हाफ ना बचे। यानी कि हमने 1.5 गिलास पानी डाला था तो आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी जब बच जाता है तब हमारा काढ़ा ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा। एंड उसके बाद हमें करना क्या है, उसका वेट करना है। आपको गरम पानी को यूज़ नहीं करना है क्योंकि हमें इसमें शहद डालना है। एंड अगर शहद आप गर्म पानी में डाल दोगे तो जितनी भी शहद की प्रॉपर्टीज़ है वो ख़त्म हो जाएंगी। तो हमें इसे लिक्वाम यानी कि गुनगुना तक लाना है। एंड उसके बाद देखिए अभी गुनगुना हो गया है एंड इसके बाद हमें इसको स्ट्रेन कर लेना है। मैं बता देती हूँ, अगर आप बड़े हैं एंड आपको खांसी सर्दी का प्रॉब्लम है तो आप जितना मैं क्वांटिटी बनाई हूँ इसका हाफ कर दीजिए। हाफ मॉर्निंग में ले लीजिएगा एंड हाफ नाइट में सोने से पहले। 6-7 साल के बच्चे को देना है आपको तो आप उसको डिवाइड कर लीजिए। आप मतलब इन जितना रेशियो है उसको 3 से 4 हिस्से में डिवाइड कर दीजिए एंड शहद डाल के अपने बच्चे को दे सकते हैं। तो ये इतना टेस्टी है बिल्कुल, क्योंकि जनरली जो काढ़ा होता है वो बहुत कड़वा होता है। काढ़ा मतलब कड़वा, बट ये काढ़ा बिल्कुल भी कड़वा नहीं है। साथ में हमने हनी डाली है, टेस्ट बहुत अच्छा होता है। साथ ही अगर आप इसको हल्का गुनगुना पियोगे ना तो आपके गले में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। आप फील करोगे कि आपको बहुत छींक हो रही है, बहुत ज़्यादा सर दर्द है, सर्दी हो रही है, नाक से पानी निकल रहा है, तो आप इसको यूज़ कर लो। 5 से 6 मिनट में देखोगे कि आपको बहुत हद तक फ़ायदा हो गया है। तो ये जो DIY काढ़ा है ये बहुत अच्छा है। अगर आपको प्रॉब्लम है सर्दी जुकाम की तो आज ही से ट्राई करने लगो, बहुत जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। तो मेरे इस DIY को अगर आपको पसंद आ रहा है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।